नमस्ते दोस्तों, आपका इस वीडियो में स्वागत है। मैं हूं हिटनिंग बॉय। आज हम स्नीजिंग यानी छींकने के बारे में कुछ अमेजिंग फैक्ट्स जानने वाले हैं। जब भी हम स्नीज करते हैं यानी छींकते हैं तो हमारे मुंह से 5000 पानी के ड्रॉपलेट्स बाहर निकलते हैं। वहीं हमारे छींकने की वजह से ही हमारे मुंह से नाक के जरिए लाखों करोड़ों बैक्टीरिया हमारे शरीर के बाहर निकलते हैं। उसी के साथ साथ जब भी हम छींकते हैं तो हमारी आंखें अपने आप ही बंद हो जाती हैं। तो दोस्तों, ये हम छींकने के बारे में कुछ अमेजिंग फैक्ट्स आपको कैसे लगे नीचे कमेंट में ज़रूर बताइए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन की घंटा दबा दीजिए। थैंक यू।